हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू दी चैनल। बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल में और चैनल की एक नई वीडियो में। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो आज जो प्रोडक्ट हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं वो है हॉकिंस की तरफ से। हॉकिंस का एक फ्राई पैन, वो भी फ्यूचुरा सीरीज का। तो अब मैं इसको अनबॉक्स करूंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा कि कंपनी ने इसमें क्या क्या फीचर्स दिए हुए हैं, इसका एमआरपी कितना है और मार्केट में किस प्राइस रेंज के अंदर आपको ये मिल जाएगा और कंपनी कितने साल की वारंटी या गारंटी इस पर दे रही है। तो आइए, अनबॉक्सिंग मैं कर चुका हूँ इसकी ऑलरेडी, तो आपको सीधा ले चलता हूँ प्रोडक्ट के ऊपर। ये है वो फ्राई पैन, हॉकिंस का फ्यूचुरा सीरीज का फ्राई पैन, और ये पूरा ब्लैक कलर में है। और इसके जो ब्लैक कलर में एक अलग सी शाइनिंग है, देखिए अलग सी चमक है इस पूरे पीस के अंदर। देखिए मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। और ये है कुछ इस तरह का अंदर से इसका बेस, और ये है इसकी बैक साइड, नीचे का हिस्सा। यहाँ पे भी फ्यूचुरा की ब्रांडिंग की हुई है, डायमेंशन वगैरह सब यहाँ मेंशन है। अब मैं बताऊंगा कि इसकी डायमेंशन क्या क्या है। इस फ्राई पैन का जो डाया है वो है 25 सेंटीमीटर, और जो इस फ्राई पैन की मोटाई है यानी कि थिकनेस है वो है 4.06 mm, जो कि बहुत ही अच्छी थिकनेस इसमें दी हुई है कंपनी ने। अब हम आते हैं यहाँ पर, देखिए जो स्टील की ब्रैकेट दी हुई है ये बनी हुई है स्टेनलेस स्टील से, और इसकी भी मोटाई थिकनेस काफ़ी अच्छी दी हुई है। इसकी थिकनेस है 3.15 mm। और इस पूरे फ्राई पैन को इस हैंडल से जो जोड़ा गया है वो विद द हेल्प ऑफ रिविट्स जोड़ा गया है। देखिए यहाँ पे रिविट्स का यूज हुआ है। रिविट्स का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि ये हैंडल जो है कभी भी ढीला नहीं पड़ेगा, कभी भी लूज नहीं पड़ेगा, ये एज इट इज रहेगा, ये पूरा मजबूत रहेगा। अब इस फ्राई पैन के साथ आती है एक स्टील की लिड। ये देखिए ये है वो स्टील की लिड, स्टेनलेस स्टील की लिड है दोस्तों ये। और इसकी जो फिनिश है बिल्कुल मिरर फिनिश है। देखिए अभी जहाँ पे मैं शूट कर रहा हूँ वीडियो, पीछे पूरा रूम इसके अंदर देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा इसके अंदर बिल्कुल। तो बिल्कुल मिरर फिनिश में लिड आती है और हाई स्टेनलेस स्टील से बनी हुई है। और ये देखिए इसके ऊपर ये नोब दी हुई है, स्टे कूल नोब, ताकि इसको इजी होल्ड करने के लिए जब भी आप फ्राई पैन के अंदर खाना पका रहे हो तो ये लिड ढक के बना रहे हो तो ये भाप की वजह से लिड गर्म हो जाती है, तो इस लिड को इजिली फ्राई पैन पे से उतारने के लिए नोब दी हुई है। ठीक है दोस्तों, अब ये जो प्रोडक्ट है आपका ये आता है टोटल 5 साल की गारंटी के साथ। ये इसका गारंटी कार्ड है जो कंपनी देती है, 5 साल की इसकी गारंटी है प्रोडक्ट की।
और इसके साथ ही आता है यूजर मैनुअल। इसमें इंस्ट्रक्शन दी हुई है कि इस कुकवेयर को यूज करते टाइम आप कौन कौन सी सावधानियां बरत सकते हैं। और जो दोस्तों इसका एमआरपी है वो है 1200 और मार्केट में बड़े आराम से ही आपको अवेलेबल हो जाएगा 950 से 1000 रुपए की रेंज के बीच में। अब सबसे पहले क्वेश्चन राइज होता है जो मैंने अभी तक नहीं बताया कि ये जो फ्राई पैन है इसका बेस मटेरियल क्या है। तो दोस्तों इसका जो बेस मटेरियल है वो है एल्यूमिनियम, बट ये सिंपल एल्यूमिनियम नहीं है, इसके ऊपर प्रोसेसिंग की हुई है कंपनी ने और उस प्रोसेस का नाम है हार्ड एनोडाइजिंग प्रोसेस। तो दोस्तों ये जो हार्ड एनोडाइजिंग प्रोसेस है ये सबसे पहले डेवलप किया था रशियन साइंटिस्ट ने। मतलब कि वो एक ऐसा मेटल सरफेस बनाना चाहते थे जो कि बहुत हार्ड हो, टफ हो, स्पेस ट्रैवल में यूज हो सके। तो वही सेम टेक्नोलॉजी इंडिया के अंदर जो हॉकिंस है अपने एडवांस कुकवेयर के अंदर वो यूज कर रही है। उसमें जो उसकी फ्यूचर सीरीज है उसके अंडर जितने भी ये कुकवेयर बन रहे हैं वो सारे इसी प्रोसेस से बन रहे हैं। इस प्रोसेस का बेनिफिट क्या है कि इस प्रोसेस से जो बेस मटेरियल होता है, जैसे इसका बेस मटेरियल है एल्यूमिनियम, तो उसकी जो मैकेनिकल प्रॉपर्टीज हैं जैसे कि टफनेस, हार्डनेस, वो इंक्रीज हो जाती हैं। और इसकी जो थर्मल प्रॉपर्टीज हैं, यानी ये अगर आप इस कुकवेयर को लो फ्लेम पे यूज कर लो, मीडियम फ्लेम पे अगर यूज कर रहे हो और अगर आप इसको हाई फ्लेम पे यूज कर रहे हो तो ये फूड के अंदर किसी तरह की भी टॉक्सिक फ्यूम नहीं बनाएगा। तो इसकी थर्मल प्रॉपर्टी भी उस प्रोसेस से इंक्रीज हो जाती है। तो इसलिए ये जो एडवांस कुकवेयर में ये आ जाता है। और एक अभी मैं आपको बताता हूँ, इसके बॉक्स में भी लिखा हुआ है, अभी एक मिनट रुकिए। हाँ, इस प्रोसेस की वजह से जो उसकी हार्डनेस है 2.4 टाइम्स ये हार्डर हो जाता है स्टील से। और ये नॉन टॉक्सिक है, नॉन स्टेनिंग है और नॉन रिएक्टिव विद फूड्स है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा मेरा रिव्यू इस प्रोडक्ट को लेकर। आपको कैसा लगा प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। और जो व्यूअर्स फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों।